हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 30,000 के अंदर बेस्ट विंडो एसी कि आपके लिए 30,000 के अंदर कौन से विंडो एसी बेस्ट रहेंगे। आपको इनमें से कौन सा खरीदना है। अगर आपको ये विंडो एसी खरीदने का मन बना रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। वीडियो पूरा जरूर देखना, वीडियो इग्नोर बिल्कुल मत कीजिएगा। उससे पहले आप इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल टेक एड को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे आपको इस तरह की वीडियो समय समय पर मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर 1 पर है हैवेल्स का एलॉयड विंडो एसी। ये एक 3 स्टार 1 टन का एसी है। इस विंडो एसी में आपको कॉपर की ट्यूब देखने को मिल जाती है। ये एक बिना इन्वर्टर का एसी है। इसमें आपको 230 वोल्ट का वोल्टेज देखने को मिल जाती है, साथ ही 3100 का वोल्टेज देखने को मिल जाता है। इस एसी में आपको 1 साल की वारंटी देखने को मिल जाती है, साथ ही 5 साल की कंप्रेसर में वारंटी देखने को मिल जाती है। साथ ही इस एसी के साथ आपको एक रिमोट कंट्रोल देखने को मिल जाता है। इस रिमोट कंट्रोल की मदद से आप अपने एसी की स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं, यानी कि टेम्परेचर को बढ़ा और घटा सकते हैं। साथ ही अपने एसी को ऑफ और ऑन भी कर सकते हैं। इसके अलावा इस एसी में आपको एक LED डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर आपके घर का साइज 100 स्क्वायर फीट तक है तो ये एसी आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। इसके अलावा ये एसी 48 डिग्री सेल्सियस तक आपके कमरे को ठंडा कर सकता है। नंबर 2 पे आया है वोल्टास का 1.4 टन का 5 स्टार विंडो एसी। इसमें आपको डस्ट फिल्टर जैसे फीचर देखने को मिल जाते हैं और ये 50 डिग्री सेल्सियस तक आपके कमरे को ठंडा कर सकता है। इसमें आपको 1 साल की वारंटी देखने को मिल जाती है। अगर दोस्तों आपका घर 150 स्क्वायर फीट के बराबर है तो ये एसी आपके लिए बिल्कुल बेहतर है। नंबर 3 पे आया है ब्लू स्टार का 1 टन का 3 स्टार विंडो एसी। इस एसी में आपको डस्ट फिल्टर जैसे फीचर देखने को मिल जाते हैं, साथ ही रिमोट कंट्रोल फीचर। इसमें आपको 230 वोल्ट का वोल्टेज मिलता है। इसमें 1115 इसमें आपको वोल्टेज में देखने को मिल जाती है। नंबर 4 पे आया है कैरियर का 1 टन का 3 स्टार विंडो एसी। इसमें आपको 230 का वोल्ट, इसमें आपको 1110 की वोल्टेज देखने को मिल जाती है, साथ ही 110 स्क्वायर पे है पैनासोनिक का 1.5 टन का 3 स्टार विंडो एसी। इसमें आपको 230 वोल्ट की वोल्टेज मिल जाती है, 1600 की वोल्टेज, साथ ही ये 100% प्योर कॉपर कोल इसमें आपको देखने को। दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आएगा, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप इसी तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में।